अरे भगवान बाबा, कैसे तुम्हें बताऊं मेरा नहीं। और बताओ देवर जी। क्या करें, कोई सपोर्ट नहीं मिल रहा। जो बाहर जाएं और बाहर जाकर वीडियो बनाएं वो सपोर्ट नहीं मिल रहा है। इतना ज़्यादा सपोर्ट, कहीं बाहर जाके वीडियो बनाएं तो ज़्यादा अच्छा। और अपना सुनाइए, अपना कार सुनाए देवर जी। अपना भी कुछ ठीक ठाक ही नहीं है, सब ऐसे है। क्या बताएं, बताओ यार, इतने दिन हो गए चैनल मोनो हुए और हम कुछ नहीं कर पा रहे हैं। जब चैनल मोनो होता है ना तो एकदम जीरो लेवल पे आ जाता है। अब जीरो लेवल से उठाने का मतलब समझते हो? हम जीरो से शुरुआत फिर से करेंगे। बताओ, जीरो से शुरुआत करना। जब एक सीढ़ी से ऊपर दूसरी सीढ़ी तीसरी सीढ़ी ऐसे पहुंचना पड़ता। हम तो एक ही सीढ़ी पर लटके पड़े हैं, अभी घिस रहे हैं, घिस रहे हैं सीढ़ी। क्या करें भैया, आगे पहुंचे नहीं पा रहे हैं, ऊपर वाला आगे पहुंचने ही नहीं दे रहा है। अब आप लोग मदद नहीं कर रहे हैं इतना, तो क्या करें। आप लोग इतना ज़्यादा मदद करो ताकि हम आगे सीढ़ी पे चले जाएं। वीडियो डालते हैं कोई लोग वॉच, तो क्या हुआ बच्चा। अब ये बच्चा है, जब एक सीढ़ी पे पहुंचे, जब कोई हेल्प नहीं कर रहा है। हेल्प कोई करेगा तभी। वीडियो भाग नहीं रहे हैं, जब तक वीडियो नहीं भाग रहे हैं तब तक हम वहीं पे वहीं हैं। क्या कर सकते हैं, कोई मदद नहीं कर रहा है। एक तो समझ में नहीं आया हम वीडियो किस तरीके से बनाएं जो वीडियो लोगों को पसंद आए। क्या करें, कुछ समझ नहीं। कॉमेडी बनाते हैं तो भी लोगों को नहीं पसंद आता है। बड़ा वीडियो नहीं बनाएंगे तो डॉलर नहीं कंप्लीट होगा, और डॉलर के लिए हमको कई लोगों की ज़रूरत पड़ेगी। तो हमारे पास कोई ज़रूरतमंद नहीं है। हम अकेले कब तक क्या क्या करें बताओ। हमको कुछ समझ नहीं आ रहा है क्या करें और कैसे वीडियो बनाएं। बताओ देवर जी, कैसे वीडियो बनाएं जो हमारा वीडियो अच्छा उठे। कैसे बताओ, किस टाइप के वीडियो बनाएं हम जो ज़्यादा मतलब अच्छे से चलें। आप देखते हो तो आप कुछ राय दे सकते हो। आप लोग इतने लोग हो, सब लोग बताओ हम कैसे वीडियो। तो यूट्यूबर लोगों के अपने वीडियो के बारे में करिए। हाँ तो डिस्कस करते हैं, लेकिन क्या करें, डिस्कस करने से क्या होगा। एक बात बताएं, लाइव है, लाइव भी तो नहीं अच्छा जा रहा है ना। लाइव सभी का तो लाइव खूब अच्छे से जा रहा है, लेकिन हमारा वो भी तो नहीं जा रहा है ना। ये तो हमारा चैनल जब मोनू नहीं हुआ था उससे पहले हमारा चैनल लाइव का भी तो अच्छा जाता था, वो भी तो नहीं जा रहा है सही से। क्या करें बताओ। पहले हमारे पास कोई हेल्प करने वाला नहीं है। जैसे कि हमारे लाइव पे 2-3 लोग बैठे हैं और हमेशा कमेंट करते रहें तो हमारा चैनल थोड़ा आगे बढ़ता रहे, लेकिन हमारा पास कुछ ऐसा कोई नहीं है जो हमारा सपोर्ट इतना ज़्यादा कर सके। अब बताओ क्या करें। अच्छा टॉपिक बता सकते हो, कैसे टॉपिक पे वीडियो बनाए हम, किस टाइप में।